जी हाँ दोस्तों, बिलासपुर मशरूम इस बार केवल 99 रुपीज में आपके लिए पैडी स्ट्रॉ मशरूम का ट्रेनिंग लेके आया है। जी हाँ, 29 मई यानी कि संडे के दिन केवल 3 घंटे आपके लिए पैडी स्ट्रॉ मशरूम का जो ट्रेनिंग हम लोग ऑनलाइन कंडक्ट करवा रहे हैं, आप समय निकालकर इस ट्रेनिंग में जरूर जुड़े और आपके जो भी सवाल हो उसके लिए आप हमारे संस्था को कॉल कर सकते हैं। तो मिलते हैं 29 मई को। अगर आपने अभी तक ट्रेनिंग के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो रजिस्ट्रेशन जरूर कराएं। धन्यवाद।